प्रोटेक्शन क्यों फेंका? ये लड़का बोलता है, ए कोई बदतमीजी नहीं, मैं तुम्हें ऑफर दे रहा हूँ। लड़की बोलती है, देखो मैं एक स्कूल की लड़की हूँ, स्कूल जा रही हूँ। ए शराफत का चेहरा, मुझे मत दिखाओ, मुझे सब पता है। स्कूल के नाम पे क्या धंधा करती हो? अब तुम्हें सब पता चल ही गया है तो मैं एक रात का 20,000 लेती हूँ। लड़का बोलता, ठीक है चलो होटल चलते हैं। फिर दोनों होटल पहुंच जाते हैं। तभी एक लड़का रास्ता रोक लेता है। लड़की बोलती, ए भी साथ चलेगा? तुमने बताया नहीं आगे। अब जो हुआ। रुक जा बेटा, मैं तेरे माँ बाप की उम्र 100 साल से भी ज्यादा बढ़ा दूंगा। तू सिर्फ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में मॉम डैड लिख। लड़की अपने होने वाले दूल्हे को दिखती, अरे चिंटू तुम यहाँ? लड़का बोलता, शादी से पहले सच्चाई सामने आ गई, वहां से चला जाता है।